क्या आप दुनिया के सबसे खूबसूरत परिंदे को जानते हैं जो दिखने में रानी लगता है पर काम उसके जल्लाद जैसे हैं? इस अनोखे परिंदे का नाम है सेक्रेटरी बर्ड। इसकी लंबी टांगे और खूबसूरत पलकें देखकर लगता है कि इसने मेकअप किया हुआ है, लेकिन इसकी खूबसूरती के पीछे एक खौफनाक कातिल छुपा हुआ है। ये परिंदा दुनिया के सबसे जहरीले सांपों को कत्ल करने के लिए मशहूर है। इसके पास एक ऐसी सुपर पावर है जो दुनिया के बड़े से बड़े फाइटर के पास भी नहीं है। ये सांप के सर पर एक ऐसी किक मारता है जो एक पल के स्विमिंग हिस्से में लगता है और सांप का भेजा एकदम तबाह कर देता है। आंख झपकते बिना सांप ढेर हो जाता है। खूबसूरती और मौत का ये अनोखा मिक्स आपको कैसा लगा? ऐसी ही बेहतरीन फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।